بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج آپ سب کے فیورٹ ٹاپک دیسی طوطوں کے فارمنگ کے بزنس پلان کے ساتھ نادیہ پیٹس کراس کی طرف سے تمام ویورس کو خوش آمدید. جیسا کہ آپ کو بتایا, دیسی طوطے جن کو ہم کاٹھے بھی کہتے ہیں, اور انگلش میں اس کو انڈین رنگ نیک یا گرین رنگ نیک بھی کہا جاتا ہے. اس کی فارمنگ کے متعلق بریڈنگ ٹیپس, اس کا پورا بزنس پلان, اور اس پہ تمام اخراجات, اور اس کے جو بریڈنگ سے جو بنیادی معلومات ہیں ان سب کا احاطہ آج کے ویڈیو میں کیا جائے گا. اور آپ سے درخواست ہے کہ ویڈیو کو آخر تک دیکھیں, کیونکہ تمام معلومات جو ہیں وہ بہت وائٹل قسم کی ہیں. شروع کرتے ہیں. یہ ایسا پرندہ ہے جو کہ انڈیا پاکستان کی لوکل بریڈ ہے. اس حساب سے یہ آئیڈیل پرندہ گردانا جاتا ہے ہمارے انوائرمنٹس کے میں گرو کرنے کے لیے, اور بہت ہارڈی ہے, اور بہت کم ڈیزیزز ہیں, بہت کم مورٹیلیٹی ہے, خوراک کا بہت کم خرچہ ہے, اور جو اس کا جو پیئر ہے یا ایک پیس ہے اس کی بھی پرائس بہت کم ہے. تو اس کو جو ہے وہ چھوٹے لیول پہ, گھر کے لیول پہ بھی فارمنگ کے طور پہ بآسانی ٹیک آن کیا جا سکتا ہے. یہ سارا ہم بزنس فیزیبلٹی میں آگے تمام اخراجات میں کور کریں گے. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں سکرین کے اوپر, یہ سارے وائلڈ کاٹ یا جو جنگلی پکڑے ہوئے پرندے ہیں. اور فیزیبلٹی سے پہلے چند ایک بنیادی معلومات, یہ سکرین پر دیکھ رہے ہیں, اس کے افریقہ میں بھی اس کی ایک نسل پائی جاتی ہے جس کو رنگ نیک پیراکیٹ کہتے ہیں. ڈچ, جرمن, اٹالین, جاپنیز, پولش, ہر ایک نے اپنا اپنا نام رکھا ہے. سکرین پہ آپ پڑھ سکتے ہیں. اسی طرح جو باقی ممالک بھی ہیں ان میں بھی یہ سب سے فیمس پرندہ ہے, اور سب سے زیادہ ایکسپورٹ کے پوٹینشلز ہیں. پرچگیز, اسپینش, سویڈن, پوری اسکینڈینیوین کنٹریز, رشیا دی بگیسٹ مارکیٹ. سب سے زیادہ ایکسپورٹ کے پوٹینشل جو ہیں وہ اس پیرٹ میں پائے جاتے ہیں. سکرین پر دیکھ رہے ہیں میل فیمیل, بڑا پرومیننٹ میل کے جو رنگ ہے وہ بلیک کلر کا, اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے. اور یہ جب ان کے 1.5 سے 2 سال کے بعد ان کا صحیح میل اور فیمیل کی ڈسٹنکشن ہو جاتی ہے. اور یہ آپ کو سامنے بریڈنگ باکس یا نیسٹ باکس, یہ مینگو کی لکڑی کا بنا ہوا ہے. 450 کی اس کی کاسٹ ہے, لیکن یہ تھوڑا سا کاسٹلی. تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں, اس کی ہیبیٹیٹ جو ہے وہ سیمی ڈیزرٹ ٹرین میں زیادہ تر یہ پایا جاتا ہے, لیکن چونکہ یہ انسان کے ساتھ مانوس ہو کے یہ ہر طرح کی ابھی ہیبیٹیٹ میں رہ سکتا ہے. اسی طرح جو فارم لینڈ یا آپ ایوری ایوری جو ہے ایوری جو ہم گھروں میں چھوٹا چھوٹا برڈس کے ایک کیج بنا لیتے ہیں, اس کے لیے بھی یہ ایک آئیڈیل برڈ ہے. تو ٹائم کے ساتھ ساتھ انسان کے ساتھ مانوس اور باتیں کرنے کا سب سے زیادہ کیپیبلٹی. نیسٹنگ جو ہے یہ تقریباً مارچ فیبرری سے سٹارٹ کرتے ہیں, مارچ اور اپریل کے اینڈ تک بھی ان کی بریڈنگ چلتی ہے. اور لائف لانگ ہے پرندہ ہے, 40 سے 50 سال اس کی عمر ہے. اور اس کے جو کلچ ہے وہ تقریباً 2 سے 6 انڈوں کا کلچ ہے. 2 کلچ بھی آ سکتے ہیں, 3 بھی کلچ آ سکتے ہیں. 24 دن چاہیے اس کو, اس کے انڈے انکوبیٹ کرنے کے لیے. 6 سے 7 ہفتے میں اس کے جو نیو چکس ہیں وہ نیسٹ کو لیو کر کے وہ اڑنے کے قابل ہو جاتے ہیں. تو اس کو ایوی کلچر جو ہے, جس کو ہم گھر میں جو رکھ کے اس کی فارمنگ ہے, اس میں ایوی کلچر کے حساب سے جو میچورٹی ہے یعنی کہ اس کی کیپٹیوٹی میں, وہ 1 سے 1.5 سال ہے. لیکن کچھ جو ہے وہ 2 سے 4 سال تک
इसमें ब्रीड नहीं करते। फीमेल जो है वो शायद 1-1.5 साल के बाद ब्रीड करना स्टार्ट कर देती है, लेकिन जो एज अ रूल हम इसको ये लेते हैं कि 2 से 3 साल मेल और 1 से 2 साल फीमेल जो है वो ब्रीड के काबिल हो जाती है। ये इसलिए आपको बताना इम्पोर्टेंट है कि सारी फिजिबिलिटी जो है वो इसी पर डिपेंड करती है। ये फिजिबिलिटी भी थोड़ी डिफरेंट टाइप से हमने बनाई है। सबसे पहले हम डाइट का आपको बताते चले। डाइट जो है इसकी मिक्स डाइट ये पसंद करता है, जिसमें आप ग्रेन सीड्स हर तरह की, जैसे बाजरा है, चीना है, ये 10 ग्राम एक दिन की इसकी डाइट है। और इसके डाइट सीड्स के साथ साथ आपने इसको डार्क जो ग्रीन कलर के लीव्स, जैसे कैरेट, उसके अलावा कॉर्न्स भी दे सकते हैं, और फ्रूट में एप्पल्स, ग्रेप्स, नाशपाती और अनार वगैरह। और जो इंसान जो ग़ज़ा खाता है, जैसे बीन्स हैं कुक्ड, और चिकन, होल ग्रेन राइस वगैरह आप इसको दे सकते हैं। और जो पके हुए बीज हैं वो इसके ब्रीडिंग के लिए बहुत ज़्यादा कारआमद है। वो ब्रीडिंग सीज़न में जितने भी पके हुए बीज हैं या सीड्स हैं या ग्रेन्स हैं जो कि वो आपने इसको दें, तो इसके लिए सबसे ज़्यादा ब्रीडिंग में फ़ायदेमंद और सबसे ज़्यादा ब्रीडिंग इसकी आती है। तो 2-4 से 6 का क्लच 1 अंडों का, और 2 से 3 क्लच भी इसके सम टाइम आ जाते हैं। लेकिन इसको हम टोटल 6 चिक्स पे प्लान करते हैं बिज़नेस फिजिबिलिटी में, कि एक सीज़न में इसके 6 चिक्स आपको मिलते हैं। बीमारियां जैसे मैंने पहले बताया, बहुत कम बीमारियां हैं। पोलियोमो, पोलियोमो एक वायरस है जिसके वैक्सीन मिलती है। सर्कोसिस्टोसिस, ये बेसिकली प्रोटोजोआ एक बैक्टीरिया है, इसका भी इतना ज़्यादा मोर्टेलिटी नहीं है। एस्परगिलोसिस फंगल डिजीज़ है, फंगल स्प्रे से ये कंट्रोल हो जाती है। बैक्टीरिया इन्फेक्शन डॉक्सीसिलीन और टेरामाइसिन वेरी इफेक्टिव। हाइपोविटामिनोसिस ए, ये बेसिकली ज़्यादा विटामिन देने की वजह से ये एक सिस्ट से क्रिएट होती है। और लास्ट सिटोसिस, पैरेट फीवर जिसको हम कहते हैं, इसके लिए भी टेरामाइसिन और डॉक्सीसिलीन बेस्ट है। तो दवाइयों पे ज़्यादा आपने इन्हिसार नहीं करना, ये सिर्फ बताने का मकसद ये था कि 5-6 बीमारियां हैं और ज़्यादातर इनकी प्रिवेंशन है। तो प्रिवेंशन पे चलना है, हाइजीन पे चलना है, सैनिटेशन पे चलना है, और ज़्यादा आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो अब जैसे मैं पहले बताया कि सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट के पोटेंशियल, एक तो इसकी प्राइस बहुत कम, एक जो 700-800 का वाइल्ड कॉट, 7-8 महीने का आपको बासानी बाज़ार से शिकारियों से, आपको जैसे पिछली वीडियो में बताया कि जो इंडिया के करीब इलाके, हारूनाबाद, मंचनाबाद, फोर्ट अब्बास और भावन नगर, इसी तरह सियालकोट, नारोवाल, ये वो एरियाज़ हैं भिम्बर के कश्मीर में, जहाँ से तुम्बे के ऊपर ये ज़्यादा आते हैं, शिकारी इसको पकड़ लेते हैं। इसका जो जनरल रेट चल रहा है आजकल, वो 800 रुपये का एक पीस है, यानी कि 1600 रुपये या 1500 रुपये का आप कह लें, आपको एक 8-9 महीने का पेयर आपको मिल जाता है। और आज की फिजिबिलिटी भी हमने इसी पे बनाई है कि आपने ये वाइल्ड कॉड, ये सारे आपको स्क्रीन पे जितने नज़र आ रहे हैं, सारे वाइल्ड कॉड करके इनको एवरी में रखा है, और इंशाल्लाह ताला 1-1.5 साल के बाद ये अपनी ब्रीडिंग स्टार्ट कर देंगे। तो आज की जो फिजिबिलिटी है वो भी हमने ब्रीडिंग पेयर्स पे नहीं बनाई, क्योंकि इनको 7 से 8 महीने का पीरियड जो है वो बॉन्डिंग के लिए चाहिए होता है। और इसकी ये क्वालिटी है कि ये अपने पेयर्स भी बदलते रहते हैं, ये लाइफ लॉन्ग इनकी कोर्टशिप नहीं है, तो इसलिए 7 से 8 महीने इनकी पेयरिंग के लिए फीमेल जो है वो दरख्त में वो खोद के अपना घर बना लेती है, 2 इंच का उसका होल होता है। इसके अलावा जैसे आपको बताया, नेस्ट बॉक्स से जो मैंगो का 400-450 का भावलपुर से बासानी अवेलेबल है। इसके अलावा मटके जो है ना वो बड़े आइडियल है, 50 से 60 रुपये का एक मटका अवेलेबल है। मटका जो बड़ा, जिसमें पानी इस्तेमाल करते हैं हम घरों में, वो मटका जो है वो बड़ा आइडियल है इनके लिए। वो उसका साइज़ भी बड़ा आइडियल है, उसमें 50-60 रुपये का
एक पेयर के लिए आप लगा दें। तो ये आज की जो हम फिजिबिलिटी, ये 100 पेयर्स की हमने बनाई है। 100 पेयर्स में 100 पेयर, ये देखें जैसे ये इसी तरह आप शिकारियों से ये मिक्स मिलते हैं, इसमें फीमेल और मेल का 7, 8, 9 महीने में सम टाइम पता चल जाता है, सम टाइम नहीं पता चलता। तो आपने घबराना नहीं है, बस एक एक पूरी एक लॉट ले लें। और ये ध्यान रखना है कि एक लॉट को इकट्ठे 100 पेयर को इकट्ठे डालना है। और 100 पेयर के लिए हमने जो केज का साइज़ किया है वो 60 फुट लंबा और 6.5 फुट चौड़ा, यानी कि इसका मतलब ये है कि ये तकरीबन 360 स्क्वेयर फीट का बनेगा, यानी कि आपकी एक 1.5 मरला जगह को घेरता है। अभी हम बिज़नेस प्लान पे जाते हैं। फर्स्ट ईयर आपने 100 पेयर ख़रीदने, 1600 का एक पेयर, तो 1,60,000 के पेयर। और केज का खर्चा जो मैंने आपको बताया 60 बाय 6.5 का, वो 60,000 इसका खर्चा है, तो 2,40,000। और सेकंड ईयर का भी 2,40,000। थर्ड ईयर के ऊपर आपके 100 पेयर से 6 बच्चे आएंगे और हर बच्चा जो है 800 रुपये का, तो 4,80,000। और चौथे साल में फिर जो सेकंड क्लच आपने डाला है उसके और फर्स्ट क्लच के 200 पेयर के 600 बच्चे, 1,200, 9,60,000 की इनकम चौथे साल से आपकी हर साल स्टार्ट हो जाएगी। इसके साथ साथ आपको साइमल्टेनियसली बताते चलें कि ग्रोइंग सेलिंग ऑप्शन भी है, जिसमें आप थर्ड ईयर में बच्चे के साथ साथ आप पेयर्स भी सेल कर सकते हैं। पेयर जो है ना वो पूरे ब्रीडर बन के 7,000 एक पेयर का प्राइस है, 14 लाख के 200 पेयर्स और 9,60,000 के बच्चे, 24 लाख। ये अभी आपने खुद डिसाइड करना है कि आपने कौन सी बिज़नेस फिजिबिलिटी लेनी है। हमने ख़र्चा भी बता दिया, फीड का खर्चा 10 ग्राम जो है वो डेली का है, तो आपने देखना 2,850 अगर मिलती तो 2.80 रुपये की 100 ग्राम है और 0.28 पैसा की 10 ग्राम है एक की। तो थैंक यू वेरी मच, ये नंबर दिया गया। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो अगली वीडियो के साथ डिटेल